दर्द होगा तो बताना। एकदम ढीला, थोड़ा डिस्ट्रक्शन करेंगे। ढीला ढीला, सांस अंदर लीजिए, ब्रीथ ढीला, एकदम ढीला ढीला, ये एकदम ढीला, ढीला, वेरी गुड। सीधा हो जाओ, सांस बाहर, बॉडी लूज, सांस लो अंदर, बॉडी ढीली, S1 L5 L4 L3, हाँ एकदम ढीला ढीला, सांस बाहर, बॉडी लूज। एक बार अपर करेंगे, एक बार फिर से, बॉडी लूज, ढीला ढीला, एकदम ढीला, एकदम ढीला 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 ढीला, एकदम ढीला, एकदम ढीला रखोगे ना। एक बार पटेला को हम शिफ्ट करेंगे, एकदम एकदम ढीला। दर्द हाँ थोड़ा दर्द करेगा, बहुत ज्यादा दर्द कर रहा है। ढीला नींद आती है, नींद एकदम ढीला रखना, तो एकदम ढीला, सांस बाहर, सांस बाहर, वेरी गुड गुड, सीधा हो जाओ। ढीला खड़े, वॉक करिए, कैसा लग रहा है? हाँ ठीक है, ये लेटो जरा, एकदम ढीला रखना ना, ले एक्सटेंशन करेंगे पूरा होल स्पाइन को, एकदम ढीला, रोलिंग, देन एकदम ढीला, रोलिंग, देन